मिशन की सफलता में आती बाधाएं, भारत को चांद तक पहुंचाने वाली महिलाएं, पूरे विश्व की भारत की सफलता पर निगाह। आज भारत अपने चंद्रयान मिशन में सफल हो चुका है। भारत चांद पर कदम रख चुका है, जिसके लिए बधाइयों का तो तांता लगा ही हुआ है। पूरी दुनिया से लोग भारत की इस उपलब्धि के लिए उसे बधाई संदेश दे रहे हैं। दुनिया के कोने कोने से भारत के इसी तरह से बढ़ते रहने के लिए शुभ संदेश दिए जा रहे हैं। इसी बीच में पीएम मोदी जब खुद मौजूद रहकर इस पल के साक्षी नहीं बन सके, तो दो देशों की यात्रा कर जब वो स्वदेश लौटे, तो सबसे पहले चंद्रयान 3 मिशन के वैज्ञानिकों से मिले, जहां वो वैज्ञानिकों से बात करके भावुक भी होते दिखे। इस माहौल में हर तरफ खुशी ही खुशी थी। हर कोई पीएम मोदी के यूं वैज्ञानिकों के हौसला अफजाई के लिए आने को लेकर उत्साहित था। हर कोई पीएम मोदी की उनकी तारीफ में कहे गए शब्दों से मानो कृतज्ञता से भर गया था। इस बीच में एक ऐसा भी लम्हा आया जब पीएम मोदी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र की महिला वैज्ञानिकों संग मिलते नजर आए, उनके साथ फोटो खिंचाते नजर आए। अपने संबोधन में महिला वैज्ञानिकों की तारीफ करते हुए पीएम मोदी ने कहा, चंद्रयान 3 मिशन की सफलता में महिला वैज्ञानिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पीएम मोदी ने फिर ये भी कहा, शक्ति का आशीर्वाद अनिवार्य है और ये शक्ति हमारी नारी शक्ति है, हमारी माताएं बहने हैं। हमारे यहाँ कहा गया है, सृष्टि स्थिति विनाशानाम शक्ति भूते सनातनी, अर्थात निर्माण से प्रलय तक पूरे सृष्टि का आधार नारी शक्ति है। सृष्टि स्थिति विनाशानाम शक्ति भूते सनातनी, अर्थात निर्माण से प्रलय तक पूरी सृष्टि का आधार नारी शक्ति ही है। आप सबने देखा है, चंद्रयान 3 में देश ने, हमारी महिला वैज्ञानिकों ने, देश की नारी शक्ति ने कितनी बड़ी भूमिका निभाई है। चंद्रमा का शिव शक्ति पॉइंट सदियों तक भारत के इस वैज्ञानिक और दार्शनिक चिंतन का साक्षी बनेगा। ये शिव शक्ति पॉइंट आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा देगा कि हमें विज्ञान का उपयोग मानवता के कल्याण के लिए ही करना है। पीएम मोदी के अद्भुत शब्द महिलाओं के मन में कृतज्ञता भरने के लिए काफी थे। तभी तो देखिए महिला वैज्ञानिकों ने पीएम मोदी के इन शब्दों के लिए उन्हें किस तरह से शुक्रिया अदा किया है। It was wonderful that all our sacrifices in our personal life, all the support that we have, our family has support extended to us. He appreciated all those things, and it is very heartening as a woman and as a mother when I see it's like Pragyan. I'm in the Pragyan team. For me, Pragyan is like the baby. I'm a mother and he's my baby, and he's taking his baby steps on the moon. So it's a wonderful experience to see the rover roll out on the moon for the first time. And it was wonderful that our Prime Minister took so much time to appreciate our effort, our sacrifices, and the way he has supported and encouraged us. We are definitely going to come up with something even better, and he is going to push us. And as he told, sky is not the limit, so definitely we have to push and come up with more challenging experiences and more challenging mission objectives so that hum India ka naam roshan kar sake. The future plans of the ISRO and many other assignments. Yes, we are having. Yes, as our chairman told, there are a lot of other missions in plan, like Mars landing mission, Aditya L1, which is shortly going to be launched. So we are very happy and we are very excited ki just like Chandrayaan 3, we are given an opportunity to again prove ourselves. So let's hope, fingers crossed, this time also we'll be able to do our country proud. Can you introduce yourself? I am Reema Ghosh. I'm a Bangali from West Bengal, from a very small place called Asansol.
So your designation, ma'am? I'm a scientist. I'm working in control system in URSC Center, and I was working in Pragyan control path planning module. I'm Nandini Harinath, Deputy Director for Spacecraft Operations Area. I work in ISTRAC, and my team takes care of all the on-orbit satellite operations. Modi ji's speech today was absolutely inspiring, especially for all the women. He's always motivating all the women to take up science and technology. And the fact that he recognizes our contribution so well and mentions this is absolutely inspiring. I think no other prime minister in the world gives so much importance to Nari Shakti and women. Thank you from the bottom of the heart, Modi ji. You inspire all, not only the younger generation, but all the young women in our country. Thank you so much. Good morning. I'm Dr. Brenda from ISRO headquarters. Today it has become an immense encouragement for all Nari Shakti, all women folks, or women scientists of ISRO today, because Adarinia Modi ji has encouraged us by putting the name for the point where our Chandrayaan 3 has landed safely as Shiva Shakti. That shows how important he is giving to all of us by empowering the women of India and especially the scientists of India. So in fact, we have also learned that failures are the stepping stones for success, because Modi ji has even named the landing site or the where we landed in the Chandrayaan 2. And we the ISRO scientists, or the women scientists of ISRO, promised to Dr. Modi ji that we will put all our efforts to go to any part of the universe for the betterment of humans in any part of the globe. Thank you very much. पीएम मोदी के शब्दों का कुछ इसी तरह से महिला वैज्ञानिकों पर असर पड़ा है। कुछ इसी तरह की प्रेरणा पीएम मोदी ने आगे आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए भी महिला वैज्ञानिकों को दी है। वैसे भी चंद्रयान 3 मिशन के सफल होने में महिलाओं का अहम योगदान रहा है। इसरो के ही एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया था, लगभग 54 महिला इंजीनियर वैज्ञानिक है जिन्होंने मिशन चंद्रयान 3 के लिए काम किया है। वो विभिन्न केंद्रों पर काम करने वाली विभिन्न प्रणालियों की सहयोगी और उप परियोजना निदेशक और परियोजना प्रबंधक है। हाँ, चंद्रयान की सफलता पर सामने भले ही सिर्फ एसोसिएट डायरेक्टर कल्पना कालाहस्ती आई थी, लेकिन उनके अलावा भी करीब 100 महिला वैज्ञानिकों और इंजीनियर्स ने बड़ी भूमिका निभाई है। चंद्रयान 2 की परियोजना निदेशक एम वनिता और मिशन निदेशक ऋतु करिधाल ने भी चंद्रयान 3 टीम के साथ बहुत सहयोग किया है। मिशन की समीक्षा करने वाली टीम में ऋतु शामिल रही और उनके अनुभवों का लाभ टीम को मिल सका। और ये महिलाओं का साथ किसी एक पॉइंट पर नहीं मिला है, बल्कि बताया गया है कि कल्पना से सिद्धि तक महिलाओं का ये योगदान अभूतपूर्व रहा है। मतलब चंद्रयान 3 की संकल्पना और डिजाइन तैयार करने से लेकर प्रणालियों एवं उप प्रणालियों के अलग अलग परीक्षण और मिशन के सफल होने के बाद अभी तक महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका बनी रही है। महिला वैज्ञानिक अभी भी इसरो के अलग अलग मिशन के लिए अपना योगदान दे रही है। वैसे जो महिलाएं हर एक क्षेत्र में जिस तरह से आगे बढ़ रही है, घर की चार दीवारी में कैद रहने वाली महिला जिस तरह से अपना नाम बना रही है, अपने देश के नाम को विश्व में चमका रही है और पीएम मोदी से मिले सम्मान के आगे खुद को कृतज्ञता से भर ले रही है, इस नारी के लिए, इस नारी शक्ति के लिए, नारी के इस विकास के लिए, देश में बढ़ रहे नारी के सम्मान के लिए आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, कमेंट कर हमें अपनी राय जरूर बताएं।